यो व्हाट्सअप गाइस, वी आर बैक विद अनदर व्लॉग। सो गाइस, मैं अभी आया हुआ था कार मार्केट। पहले कैमरा सेट कर लूँ। तो गाइस, मैं अभी आया हुआ था कार मार्केट और ये मैंने कार खरीदी है। देख सकते हैं इसका हाल बहुत गंदी कंडीशन है। अब मैं जा रहा हूँ उधर अपने शोरूम, तो मैं आप लोगों को शोरूम जाकर मिलता हूँ। और गाइस, आप मेरी मनी देख सकते हैं। वो माय गॉड गाइस, ये तो बड़ी ज़्यादा ड्रिफ्टें मारने हैं। और गाइस, ये आप देखे रहने होंगे कि मेरे ब्लॉग में वो मस्टैंग मेरी सच, लेकिन इसको छोड़ के आता फिर लेके आता। तो गाइस, आपने मेरे ब्लॉग में आना होना क्योंकि मैं ब्लॉग्स में आता रहा कि गेम्स कैसे मेरा आज दिन 4 थे, इससे मैंने डाल दी। सो गाइस, अभी देखते जाने, हम लोग देखते जाने। वो यार सी ब्रेके भी ना, अभी शोरूम में जाके देखते कौन कौन सी गाड़ियाँ खड़ी है। स्पीड आप देख सकते हैं, इसकी स्पीडोमीटर नहीं है लेकिन आप देख सकते हैं। वाह, ब्रेक ब्रेक, लेट्स फास्ट। सो गाइस, मैं अपने आ चुका शोरूम। पहले मेरी शोरूम से गाड़ियाँ ही गायब हुई हैं। चले गाइस, हम लोग आपको रिपेयर शॉट उधर लेके जाते हैं। ये देखें सच, ये है मेरी निसान GT-R या मेरी BMW, मेरे भाई की BMW और मेरी निसान GT-R। सो गाइस, अब मैं जा रहा हूँ उधर गाड़ी की ट्यूनिंग कराने रिपेयर सेंटर। तो अब मैं आप लोगों को गाड़ी की बताता हूँ कैसे होती है। कार रिपेयर आ चुके हैं हम लोग। अब इधर मारी ब्रेक, देखते हैं कितने पैसे मांग रहे हैं अंकल जी। 3000। भाई ये देखें, हम लोग बैठ चुके हैं। अब आप देख सकते हैं गाड़ी अब तो पूरी तरह ठीक होती जा रही है। अब ये देख सकते हैं, अब मैं करने लगा बैक। अब मैं गाइस को कराने जा रहा हूँ मॉडिफाइड। ये देख सकते हैं आप। ओए, ब्रेक भी तो नहीं लगती ना। ये देख सकते हैं। अब मैं उसके ऊपर कराता हूँ गोल्ड। ये देखा, ओए होए, ये देखा गोल्ड हो गया। लेकिन रेड कराएंगे हम उसके ऊपर क्योंकि रेड इसके ऊपर सूट करता है। और अलॉय व्हील्स मेरे ख्याल से तो कौन से अच्छे लग रहे हैं, आप ये देख सकते हैं। ये वाले, ये तो फरारी के हैं, वही वाले ठीक थे। ये चले गाइस, ट्यूनिंग तो छोड़ने पड़ा, उन्होंने कस्टमर को सेल करनी है, उन्होंने कौन सा अपनी पर्सनल कार रखनी है। सो गाइस, ये निकल चुका हूँ मैं बाहर। ये थी मेरी ट्रिक। गाइस, आप लोगों को एक मिनट ड्रिफ्ट मार के दिखाता हूँ। चेक किए, शुक्र है बच्चे तो होगी बहुत गंदी। गाया मेरी आवाज सुन के आने वाले होंगे। गैंगस्टर। सो गाइस, मैं जा रहा हूँ ड्रैग रेस लगाने। 5000 की मेरा वो बना करता है, लेकिन मैं छोटी छोटी लगा रहा हूँ। ये देख सकते हैं आप जी, एक फजूल में गई गाड़ी क्योंकि मेरे पास पैसा, आप चेक करें पैसा। पैसा हो बंदे के पास तो बिजनेस करने की ज़रूरत क्या है। सो गाइस, अब मैं जा रहा हूँ उधर ड्रैग रेस करने। तो मैंने अपनी पकड़ी थी निसान GT-R। यस, ओए ओए, बैठ जाओ। सो गाइस, आज मैं ड्रैग रेस करके कर दूंगा व्लॉग ख़त्म कि मैंने नेक्स्ट व्लॉग भी बना लेना, तो मैं वैसे ही बना रहा था, मेरा दिल चाह रहा था। सो गाइस, ड्रैग रेसिंग पे आ चुके हैं हम लोग लगाने हैं जी 10,000 की, पूरे 30,000 की। चले 1 2 3 स्टार्ट। 1 2 3। गाइस, देखा अब मैं हो चुका हूँ विनर। ये देख सकते हैं। अब देखना गाइस, आप लोगों ने कमाल, ये देखें, ये देखा गाइस आप लोगों ने कितनी स्पीड हो गई थी। सो गाइस, ये था आज का मेरा व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। वैसे ये मैं बना रहा था व्लॉग, मैंने देखना था इस पर व्यूज़ कितने आते हैं। आप लोग मुझे पता है, आप लोग मुझे प्यार दिखेंगे। सो गाइस, ये था मेरा व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना, क्योंकि मैं जीत चुका 60,000 रुपीज़। तो मैं आप लोग से मिलूँगा अपने नेक्स्ट व्लॉग में। ओ ऑफ ही नहीं हुआ।